لنا رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان وقال كونوا قوامين بالقسط صدق الله العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم خير الناس من ينفع الناس صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وحل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم الهمنا رشدنا اللهم اهدنا الصراط المستقيم امين يا رب العالمين اسٹیج پر تشریف فرما محترم ایس کے آر الیاس صاحب پریسیڈنٹ ویلفیئر پارٹی آف انڈیا جناب بریگیڈیئر سدھیر ساونت صاحب رمیش گائیکواڑ صاحب سلیم صاحب الیاس کرمانی صاحب اشفاق سلامی صاحب اور دیگر ذمہ داران اور میرے سامنے موجود میرے محترم بھائیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایک بہت اہم عنوان سطح میں بھاگیداری اس حوالے سے ہم یہاں پر آج جمع ہیں اور میں مبارکباد پیش کرتا ہوں ویلفیئر پارٹی آف انڈیا کے ذمہ داران کو کہ انہوں نے ایک نیا ایشو دیا سوچنے کے لیے کہ ہم اس ایشو پر مستقل کام کریں ظاہر ہے کہ اس پر پچھلے کچھ دنوں سے کام ہو رہا ہے آئی پی ایس آئی ایس اور یو پی ایس سی ایم پی ایس سی میں ہمارے کچھ بچے جا رہے ہیں آگے اس طرح سے بڑھ رہے ہیں ایجوکیشن میں اور مختلف فیلڈس میں لیکن اب خاص کر کے پولیٹیکل سیناریو جو ہے تو اس میں ہم انٹر کریں انٹرفیئرنس اس کے اندر ہمارا ہو اور اس میں ہم ایک مضبوطی کے ساتھ آگے بڑھیں یہ ایک ایشو ہم کو دیا عام طور پر بھائی ہم ڈسکس کرتے ہیں موب لنچنگ اور اس طرح کے دوسرے ایشوز پر تو یہ سطح میں بھاگیداری کے حوالے سے ہمارے نوجوانوں کے اندر ایک جذبہ بیدار ہو اس لحاظ سے یہ ایک بہت اہم ایشو رکھا ہے اس لیے میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں تھوڑا سا تاریخ کے حوالے سے کچھ باتیں آئیں ہسٹری میں ہم جا کر کے دیکھیں تو یہ سطح ہمارے اس مراٹھواڑہ میں 1948 تک آپ کے ہاتھ میں تھی 1948 تک 17 ستمبر تک اور دوسری طرف تو انگریزوں کی حکومت تھی لیکن یہاں پر سطح آپ کے پاس رہی ہے وہ ہے کہ صرف ابھی 70 سال ہوئے ہیں کہ سطح سے آپ دور ہوئے اور دور ہونے کے بعد آپ کہاں سے کہاں تک پہنچ گئے اس کا نقشہ سچر کمیٹی نے آپ کو بتا دیا ہے اس میں تفصیلات میں جانے کا موقع نہیں 17,500 فسادات 1948 سے لے کر کے 2000 تک 17,500 فسادات یہاں ہمارے اس ملک کے عزیز میں ہوئے یہاں پر ہم دیکھیں تو فیملی پلاننگ کے نام سے ایک زبردست قسم کا زبردستی سے ایک فیملی پلاننگ یہاں پر کرائی گئی اور ایک اس کی ایک اپنی پوری ایک تاریخ ہے اسی طریقے سے آپ دیکھیں تو اس کے بعد میں منڈل اور اس طرح کی جب راجنیتی یہاں پر ابھری تو خاص کر کے 91 کے بعد سے جب ہم سماجواد سے ہم نے پونجی واد کی طرف ہم شفٹ ہوئے تو پری بابری سیناریو اور پوسٹ بابری اس حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو پھر وہ بابری مسجد کا واقعہ اور اس کے بعد کے پھر وہ پورے فسادات اور پھر اس کے بعد یہاں پر ایک بھگوا حوالے سے ایک پارٹی کا ابھرنا یہ تمام چیزیں ہمارے آپ کے سامنے اسی سیکولر طاقتوں کی جس کی طرف بات آئی کہ جن کے اوپر ہم نے بھروسہ کیا تو ٹاڑا اور کوٹا اور نیا اور پھر دہشت واد اور پھر دہشت واد کے حوالے سے نوجوانوں کو جیلوں میں بند کرنا اور ایک زبردست قسم کے سارے ظلم و ستم کا سارا معاملہ یہ آپ کے ساتھ میں ہوا رکھا گیا ہے اس بات کو بھی ہم کو سمجھنا چاہیے بہت مختصراً میں نے آپ کے سامنے سینارو پیش کیا اور جب بات یہ آتی ہے کہ صاحب جب نوکری کر نہیں ہے نوکری ملتی نہیں ہے تو پھر کیا کریں پڑھ لکھ کے کیا فائدہ ایک ٹرینڈ اس طرح سے ڈیولپ ہوا اور پھر ایجوکیشن سے جو بیکورڈنیس ہوئی تو پھر اس کے نتیجے میں اور بہت سارے جو نقصانات ہوئے اس کا نتیجہ جیسے میں نے کہا کہ آپ کو یہ بتا دیا گیا ہے کہ آج آپ کہاں کھڑے ہیں بس سچر کمیٹی نے شاید ہم امید کر رہے تھے کہ اس میں جو انہوں نے یہ کہا تھا سچر کمیٹی پھر رنگ ناتھ مشرا آیوگ اور اس کے بعد 10% آپ کو ریزرویشن بھی ملے گا اور بہت ساری چیزیں ہوگی لیکن صرف وہ ایک پیپر رہا اور پیپر میں آ کر کے صرف یہ بتایا گیا کہ تم کہاں تھے اور آج ہم نے لا کر کے تم کو کہاں کھڑا کر دیا سماج کے سب سے نچلے طبقے میں تم کو گویا کہ ہم نے دھکیل دیا ہے اس بات کا صرف پیپر رہا اس سے آگے اس کی کوئی حیثیت نہیں پھر آپ آئیے یہ ساری چیزیں ان سیکولر طاقتوں کے حوالے سے ہوئے جس کے حوالے سے سلیم صاحب نے آپ کے سامنے بات رکھی یہ تو اپنا سارا معاملہ رہا ہے بیارس کے ذمہ داران آ چکے ہیں میں ان کو اس کا استقبال کرتا ہوں سنیل واقعہ صاحب
इसी हवाले से फिर आप देखें तो पिछले चार सालों में ये एक और एक दूसरा एक मामला यहाँ पर सामने आता है, और कहा तो ये एक थ्रेट था, जैसे कहा कि फंसा था, तो ये सारे जो मामला थे अपनी जगह थे, लेकिन यहाँ पर थ्रेट टू डेमोक्रेसी पैदा हो गई, और अब आगे जाकर के अब फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन और फ्रीडम ऑफ थॉट पर सवालिया निशान लगने लगे। और अब हम नहीं कह रहे, ये इन्हीं में के निकले हुए लोग कह रहे हैं, यशवंत सिन्हा साहब होने दीजिए, शत्रुघ्न सिन्हा होने दीजिए, या और बड़े बड़े जिम्मेदार होने दीजिए, वो कह रहे हैं कि शायद हो सकता है कि आखिरी इलेक्शन हो सकता है कि यहाँ पर पूरी तरीके से अब ये जो पूरी घटना है इसको बदल दी जाए, या घटना के एक्सपर्ट ये मानते हैं कि उसको इतना डाइल्यूट कर दिया जाए कि घटना तो रहे लेकिन दूसरे सवाल इस तरह से आ जाए कि इंसानों की शख्सी आजादी पूरी तरीके से खत्म कर दिया जाए। हम समझते हैं कि यह सबसे बड़ा थ्रेट तो वो भी है, सेकुलर ताकतों ने कुछ नहीं किया, ये अपनी जगह दुरुस्त है, लेकिन ये भी थ्रेट है, हमको इस बात का भी ख्याल रखना होगा। फिर दूसरी बात यह है कि आपके सामने जब दो बड़े दुश्मन है तो आप सवाल यह पैदा होता है कि भाई ऑप्शन क्या है। हमारे गायकवाड़ साहब ने बहुत सही बात कही, लेकिन सवाल यह ऑप्शन क्या है कि आपने थर्ड फ्रंट को उतना क्रिएट किया कि आपके पास इतनी ताकत है कि आप लोकसभा के इलेक्शन में अपने मजबूते पर लड़ सकते हैं। इस बात में भी हमको गौर करना होगा, बहुत प्रैक्टिकल में गौर करना होगा। ऐसा नहीं हो सकता कि आप जज्बाती तौर पर कुछ फैसला करें और उसके नतीजे में फिर वही ताकत है, यानी जिसके बारे में कहा गया कि जो आप देख रहे हैं भुगत रहे हैं चार साल से, वो नोटबंदी भुगत रहे हैं, भीड़ तंत्र भुगत रहे हैं, अंधविश्वास के नाम पे वो बाबागिरी भुगत रहे हैं, वो बाबागिरी के जरिए से पलने वाले वो हुंडे और वो हुंडा राज आप यूपी में देख रहे हैं, सारे चीजें खुल करके लोग आगे कह रहे हैं। अभी तक तेलंगाना के इलेक्शन में कहा गया मुसलमानों का 12% दिया, वो आरक्षण भी वापस ले लेंगे, खुल करके सारी बातें कह रहे हैं कि आपके सामने ऑप्शंस मौजूद हैं। अब सवाल यह है कि इस तमाम सिनारियों में अब जिस तरह से उन्होंने जो काम किया, आप जानते हैं एक आइडियोलॉजिकल पार्टी कहलाई लेकिन असल आइडियोलॉजी पर वो शायद आ नहीं सके, और आइडियोलॉजी के बेस पर हुकूमत कायम नहीं कर सके, वो तो 160 सीटों के ऊपर वहां पहुंचे ही नहीं। ये जो 31% शेयर लेकर के अभी जो आए हैं इसके अंदर अगर आप देखें तो असल आइडियोलॉजी से यू टर्न है। असल जो आइडियोलॉजी थी वो सिर्फ नाम की आइडियोलॉजी रही, ये कहने के लिए नेशनलिज्म रहा, नेशनलिज्म ये सिर्फ झूठ है और एक लोगों को बताने के लिए राष्ट्रवाद, प्रखर राष्ट्रवाद और हरेक को उस पैमाने पर तोलना, तुम अगर इस तरह से नहीं हो तो होता हो, ये सब झूठ और फरेब है। असलन जो हुआ है यहाँ पर कि बाजबतगी के साथ में पूंजीवादियों के साथ पूरा एक पैक्ट किया गया और उसके नतीजे में उस मनी पावर को हासिल किया गया। मैं हमेशा जिक्र करता हूँ 5M का, इस हवाले से आप देखें तो सबसे पहले वो मनी पावर हासिल किया गया, फिर उसके बाद में मल्टीनेशनल्स उनको साथ में लिया गया, अडानीज और अंबानीज, और उन्होंने सारा फंड और सारा पैसा प्रोवाइड किया। उसके बाद आप देखें तो मीडिया की उस ताकत को इस्तेमाल किया, ये जी न्यूज और ये तो उसकी बदतरीन मिसाल है, दूसरे जो मीडिया है उसको पूरी तरीके से कैप्चर किया गया और लोगों के जहनों को बदलने के लिए उसका इस्तेमाल किया गया। और इसी हवाले से अगर आप देखें तो मिलिट्री इंटरवेंशन की भी कोशिश की गई, लेकिन बहरहाल हमारे देश में अभी तक इतनी बात है कि मिलिट्री में वैसा इंटरवेंशन नहीं हुआ। अलबत्त जुडिशरी में तो आप देख रहे हैं, हम क्या कहें, जजेस ने खुद आकर के बात कही थी कि साहब इसका भगवाकरण करने की किस तरह से सिस्टमेटिक कोशिश की जा रही है। तो ये सारा सिनेरियो ये आपके सामने मौजूद है। एक तरफ तो किसान 2,80,000 किसानों ने आत्महत्या की उस जमाने में, और अब वो फिगर 3,40,000 के ऊपर है, बढ़ रहे हैं, ये आपके सामने है। कोर्ट के पेंडिंग केसेस 3,57,000 केसेस पेंडिंग है, सुप्रीम कोर्ट में 57,00,000 केसेस पेंडिंग है, ये आपके सामने है। यहाँ पर आप देखते हैं कि दूसरे हवाले से जिस तरह का केओस पाया जा रहा है, बढ़ रहा है, आम आदमी ये जो परेशानी हो रही है वो आपके सामने, उस पर बोलने का कोई मौका नहीं। भूख और भूखमरी में हमारा नंबर 97 है आउट ऑफ 118 ग्लोबल हंगर इंडेक्स में। 19 करोड़ लोग इस देश में ऐसे हैं जिनको एक वक्त का रोजगार मिलता है। बहरहाल ये सारे मसाइल अपनी जगह। अब सवाल ये पैदा होता है कि हमारा रोल इसमें क्या हो। यह अहम चीज है कि हम सिर्फ खामोश तमाशा ही बन के बैठे रहे कि हम हालात का रोना रोने वाले और जैसे कहा कि सारे व्हाट्सएप के ऊपर वो लोगों के पोस्ट शेयर करने वाले बस इसी यही बन करके रह जाए, या ये कि हम अपने मसाइल सिर्फ उन्हीं मिली इश्यूज तक महदूद रख दें कि बस ये हो रहा है ये हो रहा है साहब। इसके अलावा ये मैं आपसे अर्ज कर रहा हूं कि इश्यूज तो बहुत बड़े पड़े हैं, थ्रेट तो इंसानियत को है, थ्रेट तो मानवता को है, थ्रेट तो देश को है। हम तो ये कहते हैं कि ये सिर्फ मुसलमानों का मसला नहीं है, मुसलमानों को तो सामने रखकर इस्लाम का नाम उसके सामने लेकर उनको डरा करके ये यूनाइट उनको किया जा रहा है। और ये इस हवाले से फिर वही जात-पात का निजाम, फिर वही शिर्क का निजाम ला करके खड़े करना चाहते हैं। अल्लाह ने बात कही थी कि मैं सच कहूं ब्रह्मन अगर तू बुरा ना माने, तेरे सनम कदों के बुत हो गए पुराने। वो पुराने जो बुत हो गए थे उन बुतों में आगे नया बुत
ला करके क्रिएट किया गया और इस हवाले से लोगों को ये बताया गया कि ये मुसलमान है और ये तुम्हारे लिए खतरा है, देश के लिए खतरा है, राष्ट्र के लिए खतरा है, तुम्हारे धर्म के लिए खतरा है। यहाँ पर मुगलों ने 300 साल हुकूमत की और उसके पहले मुसलमानों की हुकूमत रही, जब कभी हिंदू धर्म खतरे में नहीं था जितना आज खतरे में है। और इस तरह से पूरा प्रोपेगेंडा करके असल इश्यूज जो है उससे डाइवर्ट करके बहुत कामयाबी के साथ 4 साल निकाल दिए, अभी 4.5 साल निकाल दिए और कोशिश इस बात की है कि आगे भी उसको लेकर के चलने की वो कोशिश करेंगे। तो बहरहाल इसमें हमारी जिम्मेदारी बहसियत मजमू एक खैर उम्मत होने के सबसे अव्वलीन जिम्मेदारी यह है कि हम दावत का काम इस मुल्क के अजीज में करें। यह दावत इस्लाम की दावत है, यह दावत दीन की दावत है। दीन क्या है पहले हम खुद समझें। दीन ये एक महदूद रिचुअल्स का नाम नहीं है, ये सिर्फ इबादत का नाम नहीं है, बल्कि दीन ये कंप्लीट सिस्टम ऑफ लाइफ है, सोशियो पॉलिटिकल इकोनॉमिक सिस्टम ऑफ लाइफ बेस्ड ऑन फेयर प्ले एंड जस्टिस। ये दीन आपसे सोशल जस्टिस का मुतालबा करता है, ये दीन आपसे इक्वल अपॉर्चुनिटीज का मुतालबा करता है, ये दीन आपसे वेलफेयर स्टेट का मुतालबा करता है। इस बात को हम समझें और इसकी दावत पहुंचाएं लोगों तक। जो बात आ रही है कि साहब हम व्यवस्था परिवर्तन करना चाहते हैं, समाजी ब्रिगेड के साथ हमारे बैठे हैं, कह रहे हैं शिवाजी महाराज ने जो यहाँ पर व्यवस्था दी थी वैसी व्यवस्था हम यहाँ पे लाना चाहते हैं, फुले ने जो बात कही, शाहू अम्बेडकर ने जो बात कही, हम ये कहते हैं कि पैगंबर साहब ने जो यहाँ पर व्यवस्था परिवर्तन का जो एक मार्ग दिया था जिसमें सोशल जस्टिस और इक्वालिटी थी, कोई जातपात का निजाम नहीं, वो व्यवस्था परिवर्तन का पूरा मार्ग, उसका पूरा तरीका, उसका पूरा कल्चर, हर चीज आपके पास मौजूद है। आप उसको बाजू में रख करके आप किस तरह से करेंगे व्यवस्था परिवर्तन, किस तरह से करेंगे और भागीदारी किस तरह से हासिल करेंगे। तो बाहर लाए अमल के तौर पर मैं आपसे बात कर रहा हूं कि सबसे पहली चीज बुनियादी चीज यह है कि हम इस पर काम करें। दूसरी बात जो आपसे अर्ज करना है वो ये है कि नियत, इस लिहाज से ये बहुत अहम है कि आप व्हाट यू थिंक यू बिकम, आपके अंदर वो एक्टिविज्म होना चाहिए, आपके अंदर वो जज्बा होना चाहिए और उस जज्बे के तहत कुछ कमिटमेंट करके तैयार होकर के मैदान में आए। वरना आते हैं लोग, पॉलिटिकल इसमें आ रहा है, युद्ध भी आ रहा है, लेकिन होता क्या है कि कुछ अपने इंटरेस्ट होते हैं, कुछ लीडरशिप चमकाना, खुद बढ़ जाना, इस तरह से मामला होता है। अगर आप काम करना चाहते हैं, इस तरह से मैं समझता हूं कि वेलफेयर पार्टी कोशिश कर रही है कि वो इखलास पर अपनी वो लीडरशिप क्रिएट करे, वो तादाद में अगरचे कम हो लेकिन लोग बताएं कि साहब ये है, देखो ये फला लीडर है, ये नॉन करप्ट है, ये किसी तरह से कोई गलत काम नहीं करते, ये आप समाज के लिए बहुत खैर का काम करने वाले। अल्लाह के रसूल ने फरमाया खैर उन्नास में यनफो उन्नास, उसका अमली नमूना, इंसानों में सबसे अच्छा वो है जो इंसानों के लिए सबसे अच्छा है। तो व्यवस्था परिवर्तन करना है, इस नियत के, इस अज़्म के साथ हमको आगे बढ़ना चाहिए। दूसरे इस लिहाज से अपनी तैयारी, मैं खास करके महाराष्ट्र के सिनारों में मैं हमेशा याद करता हूँ, फुले शाहू अम्बेडकर के विचारों को आप समझिए, शिवाजी महाराज का जो यहाँ पर एक पूरा काम रहा है उसको आप समझिए, या इस पूरे इस पर्सपेक्टिव में महाराष्ट्र में आपके लिए बड़े मौके हैं। देखिए इतना जहर घोला गया, इतना ये हुआ, लेकिन महाराष्ट्र के अंदर उसका पोल्यूशन उसका उत्तम रहा है। वो मराठा सेवा संघ शिशु धर्म के वो लोग होने दीजिए, बामसेफ की तहरीका होने दीजिए, अभी बीआरएसपी के भी लोग यहाँ पर मौजूद हैं, ये इस तरह के लोग हैं कि जो वाकई में जाकर के अपने समाज के प्रति कुछ काम करें, बहुत मुखलिसाना लीडरशिप है। तो इस हवाले से स्टडी कीजिए, समझिए फुले शाहू अम्बेडकर के विचारों को, समझिए कि हम नए समाज का जब निर्माण करना चाहते हैं तो वो कौन सी आइडियोलॉजी होगी कि जो आप इस्लाम के साथ, बिल्कुल मैं तो ये कहता हूं कि वही इस्लाम की वो आइडियोलॉजी है, लेकिन किस लिहाज से उसको हमको समझने की जरूरत है। घटना और कॉन्स्टिट्यूशन और कॉन्स्टिट्यूशनल राइट हमारे पास क्या है, इस लिहाज से भी हमको अपनी स्टडी करने की जरूरत है। हम इस मामले में बहुत कमजोर है। अभी अशफाक सलामी साहब ने आपके सामने बात रखी कि जितने भी जो जीआर निकले जिसमें आपके लिए कई जगह पर आपको फायदा, वो खुद हम नहीं जानते, इस पर काम करने की जरूरत है। तीसरी चीज आपसे अर्ज करना है कि पॉजिटिव एटीट्यूड को अपनाइए, यकीन पैदा कीजिए, यह सबसे अहम चीज है। अगर वो यकीन नहीं है और ऐसे ही आप काम करते रहेंगे तो आप टिकेंगे नहीं ज्यादा, एक दो दिन दो चार रोज जाएंगे, आपको कोई बड़ी पार्टी ऑफर करेगी आप चले जाएंगे और फिर वैसे हुआ कि बहुत इससे हमने तैयार किया, एक शख्स को थोड़े दिन के बाद मालूम हुआ ये भी उन्हीं के गोद में जाके बैठा है। इस लिहाज से पॉजिटिव एटीट्यूड, यकीन मोहकम अपने अंदर पैदा कीजिए। आईने जवां मरता हक गोई हो बेबाकी, अल्लाह के शेरों को आती नहीं रुबाई, इस लिहाज से अपनी तैयारी कीजिए। चौथी बात आपसे यह अर्ज करना है कि कोऑर्डिनेशन कोऑपरेशन वतावन वाले बिर तकवा, नेकी और तकवा के जहां काम है थोड़ा सा बाहर निकलिए,
अपनी जमात के जो है उससे भी बाहर निकलिए, अपने पार्टी से बाहर निकलिए। ये अवामी कमेटी की तरफ से हमने इस तरह की कोशिश की कि सबको जोड़ा जाए, आप अपने पार्टी में रहिए साहब, लेकिन जब एक कॉमन कॉज के लिए आए तो आपको आकर के बोलना पड़ेगा। अगर मुस्लिम रिजर्वेशन का इशू आपको उठाना है तो ठीक है, आपकी पार्टी आपकी आइडियोलॉजी अपने जगह रहे, लेकिन एक कॉमन कॉज के लिए आपको एक जगह आना पड़ेगा, सपोर्ट करना पड़ेगा, अक्रॉस जाना पड़ेगा, बैरियर्स तोड़ने पड़ेंगे। इस लिहाज से हमको कोशिश करने की जरूरत है। देखिए आपके सामने लीडरशिप मौजूद है, हमारे रमेश गायकवाड़ साहब यहाँ पे मौजूद है, ये उसकी मिसाल है। इस तरह से हम क्यों नहीं जाते, हम क्यों इनके प्रोग्राम्स में ना जाए, क्यों एक दूसरे के साथ ताउन ना पड़े और बढ़ाए नहीं। जब तक ये आप नहीं बढ़ाएंगे तो यहाँ पे जातिवादी शक्तियों के लिए ऐसा ही मौका यहाँ पर बाकी रहेगा। लिंगायत समाज वो खुद कह रहे हैं कि हम हिंदू नहीं है, एक जबरदस्त किस्म की हलचल सब जगह है, उसको हम समझ नहीं पा रहे, तो इस लिहाज से हमको समझना चाहिए, कोऑर्डिनेशन करना चाहिए। पांचवी बात, इस मौजूदा दौर के जो तकाजे हैं उसमें धरने आंदोलन होने दीजिए, आरटीआई होने दीजिए, और जो बहुत सारी जो चीजें हैं, ये जो मेथड्स हैं यहाँ पर डेमोक्रेसी में अपनी बात को रखने के, इन मेथड्स को अडॉप्ट करना भी हमको पड़ेगा। छठा पॉइंट है मीडिया का भरपूर इस्तेमाल, सोशल मीडिया का इस्तेमाल। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास सब कुछ लोग ऐसे डेवलप हो रहे हैं कि सोशल मीडिया में आकर के काम कर रहे हैं, आप यहाँ बैठकर अपनी बात अपनी आइडियोलॉजी शायद देश भर में आप पहुंचा सकते हैं, बता सकते हैं। इस लिहाज से अपने आप को तैयार करने की जरूरत है। और आखिरी बात, इस पर अपनी बात को मैं खत्म करूं कि आप देखिए कि असल आपका एम और टारगेट इस लिहाज से होना चाहिए कि आप एक वेलफेयर स्टेट अपने इस मुल्क के अजीज में कायम कर सके, जहां पर अच्छाई हो, जहां पर न्याय हो, जहां पर दो वक्त की रोटी मिले लोगों को, रोजगार मिले। इस तरह से जो भी लोग काम कर रहे हैं उनका भरपूर साथ दीजिए, वेलफेयर पार्टी काम कर रही है और दूसरे भी लोग काम कर रहे हैं, उनका भरपूर अंदाज में साथ दीजिए, बढ़ाइए, धीरे धीरे ग्रेजुअल आपको आगे बढ़ना है। जाहिर है कि ग्रास रूट लेवल से जाना पड़ेगा, ग्राम पंचायत से शुरू करके और फिर नगर पालिका, और इस तरह से ये लीडरशिप डेवलप होगी, एक थर्ड फ्रंट, एक ऑल्टरनेट यहाँ पर क्रिएट होगा, तो उसको मजबूत करने के लिए हम में से हर एक को काम करना पड़ेगा। अक्रॉस द पार्टी लाइन मैं आपसे अर्ज कर रहा हूँ, वो एक स्ट्रॉन्ग एक ऐसा फोर्स हम क्रिएट करेंगे, अच्छी लीडरशिप को हम आगे कर सके। मोहतरम स्पीकर, इलिया साहब के जैसे लोग अपना सब कुछ लगा करके लगे हुए हैं, बिल्कुल आराम और सब छोड़कर पूरे देश भर के दौरे कर रहे हैं। सुधीर सावंत साहब आपके सामने मौजूद है, इस तरह के लोग मौजूद हैं, तो इन लोगों को ताकत देना पड़ेगी। लीडरशिप उसी वक्त होती है जब उसके फॉलोअर्स उसके साथ होते हैं, तो ऐसे लोगों के साथ हम आए बढ़े, उनको उनको मजबूती दे, उनको शक्ति दे, तो इससे हम इस बात की उम्मीद की जा सकती है कि जो चेंज और जो व्यवस्था परिवर्तन हम देखना चाहते हैं वो हम देख सकेंगे। इस शेयर पे अपनी बात को मैं खत्म करूँ कि बोल के लब खामोश के, हम पर एक अजीब खामोशी और सन्नाटा तारी, सारे हलचल है और हम खामोश हैं। तो शायर कहता है, बोल के लब खामोश है तेरे, बोल के जबान अब तक तेरी है, तेरा सुतवा जिस्म है तेरा, बोल के जान अब तक तेरी है, बोल के सच जिंदा है अब तक, जिस्म जबान की मौत से पहले, बोल जो कुछ कहना है कह ले। वाखिर दावा अल्हम्दुलिल्लाह।